गाइस आपने पक्षियों को तारों पर बैठे हुए देखा होगा, पर गाइस क्या आपने कभी सोचा है इनको तार पर बैठने के बावजूद भी करंट क्यों नहीं लगता? इसके पीछे सरल सा कारण यह है कि यह सिर्फ एक तार पर बैठते हैं, जिसकी वजह से सर्किट पूरा नहीं होता व जिसकी वजह से इनको करंट नहीं लग पाता है। यदि आप भी किसी एक तार को पकड़ लें व खुद को हवा में रखें या ज़मीन से टच न होने दें तो आपके अंदर भी करंट नहीं बह पाएगा, जिसकी वजह से आपको भी करंट नहीं लगेगा। बहुत बार पक्षियों को करंट लगते हुए भी आपने देखा होगा, जिसकी वजह रहती है वह दो तारों के संपर्क में आ जाते हैं, जिसकी वजह से उनके अंदर करंट का संचार होने लगता है। तो गाइज़ क्या आपको ये पहले से पता था कि पक्षियों को करंट क्यों नहीं लगता है? कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। वह ऐसे ही अमेजिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें।